लड़की लॉन्ग जंप लगा रही है, तभी उसे एक भूत पकड़ के उसे दूर कूदने में सहायता करता है। ये किसी को भी नहीं दिख रहा। जब सामने वाले की बारी आई तो भूत बीच में खड़ा हो गया। लड़की ने सबसे कम दूरी पर कूदने का रिकॉर्ड बनाया। अब डिस्क थ्रो कंपटीशन है। लड़की ने जैसे ही डिस्क थ्रो किया, डिस्क सीधा ऊपर जाके भूत के शर से टकराया। जैक के शर पर एक बम्प निकला। उसने अपने सुपर पावर से बम्प को गायब कर दिया, लेकिन अगले ही पल विरोधी ने जेवलिन थ्रो किया। इस बार लगता है जैक का खेल खत्म हो जाएगा। अगली स्पर्धा पोल जंपिंग की है, जिसमें लड़की उस्ताद है। जैसे ही लड़की ने जंप लगाया, जैक ने लकड़ी को ही काट डाला, लेकिन जब एमा की बारी आई तो उसे पकड़ के जैक ने उसे ऐसे उछाला कि उसने एक नया विश्व रिकॉर्ड बना दिया।